हेलो नमस्कार नमस्ते आदाब एंड सत श्री अकाल आई होप आई एम ऑडिबल एंड विजिबल टू यू ऑल इफ आई एम ऑडिबल एज वेल एज विजिबल शो मी अ थम्स अप Welcome to Hi Vinod Joshi ji hello thank you hi so I am loud and clear I hope so I'll quickly get I'll start so I'm Ivy Boys YouTube chef I have a channel called What's Cooking in Ivy's Kitchen and I would like to welcome you to the world largest live recipe show that is live on Amul Facebook and today I'm going to share with you a very interesting recipe because it's an Indo-Japanese recipe and it is called Hello Namaskar Pooja Shri Sidhu ji Namaskar let me put on my glasses so that I can also Hello Kamla ji so today I'm going to show you another exciting recipe and it is called teriyaki paneer with stuffed fruit so I'm trying to give a traditional twist to a traditional Japanese recipe and we all know teriyaki is a Japanese recipe but we will use stuffed fruit and paneer so thereby giving a very Indian twist to that Japanese recipe hello Gaurav ji good evening everyone and I quickly start okay so As you can see, I have a few ingredients here. It's a very easy recipe. Do not worry. Just because it is teriyaki paneer, I have tried to simplify the recipe. So what we will first do is, I have a saucepan with me. Shefali ji, sounds super. Thank you. So I will tell you the ingredients one by one slowly, and also the quantity. Okay. So we will start with soy sauce. 1/4 cup. I have not switched on the gas so far. 1/4 cup of soy sauce. 1/4 cup of fresh orange juice. Hello, Himla ji. Now oranges are available now, so I'm using fresh orange juice. One-fourth cup of brown sugar. तो अभी तक जो जो हमने डाला था सब 1/4 cup का था okay? Then half of the medium-sized garlic which I have chopped. ये freshly chopped होना चाहिए Then I have used 1 teaspoon of freshly chopped grated ginger now I also have 1 tablespoon of vegetable oil 1 tablespoon half a tablespoon of sesame oil so these are the first ingredients which we will require okay now what we'll do is it's time to switch on the gas archana ji madam hindi mein boliye na please archana ji I'll try to speak main hindi mein bolungi lekin mera hindi itna bhi acha nahi hai to aap maaf kar dijiye theek hai तो हमने क्या क्या डाला है अभी 1/4 कप ऑफ ऑरेंज जूस फ्रेशली स्क्वीज्ड ब्राउन शुगर एंड सोया सॉस ये तीनों 1/4 कप डाला है फिर हमने डाला है सेसमी ऑयल हाफ टेबलस्पून वेजिटेबल ऑयल 1 टेबलस्पून हाफ ऑफ द रस गार्लिक चॉप्ड मीडियम साइज गार्लिक लेयर उसको लेके आप वहां से हाफ क्लब्स ऑफ गार्लिक निकालिए पील कीजिए और फ्रेशली चॉप कीजिए और फिर हमने अदरक डाला है अदरक 1 टेबलस्पून फ्रेशली ग्रेटेड सब एक सॉस पैन में डाल के धीमी आंच पे अब हम
स्टॉप करेंगे. समझ में आया ना अर्चना जी मेरा हिंदी? इसीलिए आई ट्राई टू. हाँ अर्चना जी, हम हिंदी में ही बोल रहे हैं. तो अभी हम विल स्टर इट. ओके, ये हम लोग सारा ये डाल के जो जो हमने इंग्रेडिएंट्स बोला है वो डाल के हम स्टर करेंगे. एंड हम वो एक उबाल तक यू नो वी लेट इट बॉयल एंड वी क्विकली स्विच ऑफ द गैस. तो हम बॉयल होने देंगे. जब बॉयल होगा तो विल हम लोग गैस बंद करके नीचे रख देंगे. तो हम मेरा YouTube का चैनल का नाम है व्हाट्स कुकिंग इन आयरिस किचन. और भी इंटरेस्टिंग और फैंटास्टिक रेसिपी चाहिए तो आप जरूर मेरा रेसिपी देखिए. मेरा रेसिपी का लिंक सॉरी चैनल का लिंक मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे. ठीक है ना. एज जब तक ये बॉयल होते हैं तब तक हम नेक्स्ट स्टेप करेंगे. तो हम एक ग्रिल पैन लेंगे. थैंक यू अर्चना जी, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग. ये एक ग्रिल पैन है, उसको गरम होने देंगे. और साथ में हम ये भी ध्यान रखेंगे कि सॉस को धीरे धीरे यू नो विल स्टर इट. तो मेरा YouTube चैनल का लिंक अभी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे बेटे ने दे दिया है तो आप काइंडली चेक कर दीजिए. बहुत ही यूनिक फैंटास्टिक इंटरेस्टिंग रेसिपी है. ये भी एक यूनिक डिश है क्योंकि ये जापानीज डिश है जिसको हम एक इंडियन ट्विस्ट देंगे. और क्योंकि यू नो स्टार फ्रूट कैरम्बोला एक बहुत ही न्यूट्रिशियस फ्रूट है. आई थिंक यू आप सभी को आप सभी जानते हैं ये बहुत यहाँ पे बहुत लीवर क्लींजिंग एंजाइम है ये स्टार फ्रूट में. तो ये बॉइल हो गया है. वी क्विकली स्विच ऑफ द गैस. तो जल्दी जल्दी गैस बंद करके हम साइड कर देंगे, थोड़े कूल होने देंगे. एंड देन वी एड अनदर इंग्रेडिएंट. फिर हमने अभी सॉस जो टेरियाकी सॉस बनाया है वो बॉइल हो गया है तो इसीलिए हमने साइड में गैस ऑफ करके साइड में थोड़ा कूल होने के लिए रखा है. मीनवाइल हम ये पनीर को स्लाइस करेंगे क्योंकि ये टेरियाकी चिकन है. सॉरी टेरियाकी पनीर है तो क्योंकि टेरियाकी चिकन इज अ जापानीज डिश. तो अमूल तो वेजिटेरियन शो है तो हम लोग इंडियन ट्विस्ट डाल के हम लोग ये टेरियाकी पनीर बना रहे हैं. और एक नया और एक ट्विस्ट दे दिया है वो है स्टार फ्रूट. ठीक है तो हम ऐसे स्लाइस बनाएंगे पनीर का. ये स्लाइस अराउंड एक सेंटीमीटर वाला साइज बनाएंगे. अर्चना पारेख जी थैंक यू. आपको मेरा हिंदी कैसा लगा? समझ में आ गया ना? तो हम थोड़ा इसमें वेजिटेबल ऑयल डालेंगे. ये जो स्टार फ्रूट है हम लोग क्योंकि मैं शिलोंग से हूँ, हम बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन गुवाहाटी लेकिन हम मैं अभी शिलोंग में रहती हूँ क्योंकि वहाँ पे एक कॉलेज है जिसका नाम सेंट एंथनीज कॉलेज है, उसमें मैं पढ़ाती हूँ. आई एम एन असिस्टेंट प्रोफेसर वहाँ पे. तो नॉर्थ ईस्ट में बहुत स्टार फ्रूट मिलते हैं और ये इसको हम लोग कॉर्डोय बोलते हैं. एसमीस में कॉर्डोय बोलते हैं. आप लोग क्या बोलते हैं इसको? तो ये जब गर्म हो जाएंगे तो हम पनीर स्लाइसेस डालेंगे. नाउ ये थोड़ा ठंडा हुआ है. अब देखिए ये टेरियाकी सॉस है लेकिन अभी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ क्योंकि हम यहाँ पे ये स्कैलियंस जो है वो स्प्रिंग अनियंस जो बोलते हैं उसका व्हाइट पार्ट और उसका वो जो स्टॉक होता है व्हाइट एंड ग्रीन का, नीचे का जो व्हाइट एंड ग्रीन है वो डाल देंगे. मेरा हाथ
हमने वॉश करके रखा है। तो फिर थोड़ा सीजनिंग डालेंगे। देखिए हमने ये डाल दिया है वो स्प्रिंग अनियंस का स्लाइस करके, और नमक और पेपर ये डाल देंगे ना। जब आप थैंक यू अर्चना जी, जब आप नमक डालेंगे तो प्लीज थोड़ा केयरफुल रहिए, क्योंकि हमने सोया सॉस डाला है और सोया सॉस आप लोग को मालूम है शायद सोया सॉस में बहुत सारा नमक है। तो हम क्या करेंगे, हम थोड़ा घी को एकदम थोड़ा ऐड करेंगे। मैं थोड़ा ऐड करी हूँ क्योंकि मेरा मम्मी हाई बीपी मम्मी को हाई बीपी है, तो उसके लिए नमक थोड़ा अलाउड नहीं है। तो ये वार्म हो गया है और थोड़ा जल्दी करने के लिए अर्चना जी मैम आप कुकिंग क्लासेस भी लेते हैं क्या? काश मैं ले पाती, क्योंकि मेरा दो बच्चे हैं, मेरा जॉब भी है, तो थोड़ा मुश्किल होता है, इसीलिए अभी तक तो हमने कुकिंग क्लासेस शुरू नहीं किया है। तो जब करेंगे डेफिनेटली फेसबुक में मैं अनाउंस कर देंगे। आप मेरा कुकिंग चैनल देखिए, बहुत रेसिपीज है, नॉर्थ ईस्ट का रेसिपीज बहुत सारा है और ऑयल फ्री रेसिपीज भी है। ये गरम हुआ है, हमने तेल डाल दिया है, वेजिटेबल ऑयल डाल दिया है। तो धीरे से, क्योंकि पनीर बहुत ही नाजुक है। कैन यू हियर द सिजलिंग साउंड? दिस इज व्हाट आई लव। पनीर के स्लाइसेस को ऐसे अरेंज कर देंगे। Keep this aside. और इसको हम अभी पतला पतला जो स्लाइस काट के रखा है ऐसे हम ओवरलैप कर देंगे। ध्यान रखिए कि सीड्स ना रहे, सीड्स रहने से वो बिटरनेस आ जाएंगे। अर्चना पारेख जी मैडम क्या पान क्या ब्रांड का पैन का ब्रांड? अर्चना जी ये मुझे याद नहीं है, सॉरी जी मुझे याद नहीं है, लेकिन इसको ग्रिडल पैन बोलते हैं। आप अमेज़न में काइंडली चेक कर दीजिए। थैंक यू फॉर टेलिंग मी द साउंड इज क्लियर। तो प्लीज ये, क्योंकि मेरे पास बहुत साल हो गया है तो मुझे अभी याद नहीं है, लेकिन
का है। तो ये जो मैंने पहले सॉस बना के रखा है, ये देखिए, ये जो आप मैंने पहले से ही टेरियाकी सॉस बना के रखा था, तो आप ये देख लीजिए, ऐसा होगा टेरियाकी सॉस, ठीक है। तो इसको हम नॉर्मल पैन भी यूज कर सकते हैं, नॉर्मल पैन। अन्नपूर्णा जी, रूबी रॉय, हेलो हेलो, ठीक है, अभी साउंड क्लियर है। अभी देखिए, वो हम 3-4 टेबलस्पून हमने जो अभी बनाया हुआ है वो अभी तक कूल नहीं हुआ है, तो इसलिए मैं पहले बना के रखा था टेरियाकी सॉस, ऐसे हम डाल देंगे। अन्नपूर्णा जी, कैन यू हियर मी? अभी मेरा साउंड क्लियर है। तो इसको हम प्री हीटेड ओवन 160 डिग्री सेंटीग्रेड पे हम क्या करेंगे, हम 10-15 मिनट्स उसको हम इसको हम ओवन में डाल देंगे। देखिए, हमने 4 टेबलस्पून सॉस ऐड किया था, तो थोड़ा और कर देंगे। तो ये जाएगा ओवन पे, ठीक है ना। इसको 10-15 मिनट तक 160 डिग्री सेंटीग्रेड पे आप बेक कर दीजिए। तो मैंने क्या किया, क्योंकि मेरे पास किसी के पास टाइम नहीं है, तो इसीलिए हमने क्या किया, ये देखिए हमने बना के ऑलरेडी रखा हुआ है, ये 160 डिग्री सेंटीग्रेड 10-15 मिनट्स। नाउ ये टाइम ओवन वेरी करेंगे, तो आप चेक कर लीजिए, ठीक है। मेरा ओवन बड़ा है थोड़ा, इसीलिए थोड़ा ज्यादा टाइम लेता है, आप 10 मिनट्स तक रख सकते हैं, ठीक है। नाउ अभी तक सब क्लियर है ना, सब क्लियर है, वेरी क्लियर, थैंक यू अर्चना जी। नाउ इसको हम एक और बार ओवन में रखेंगे, और इसको इसको बोलते हैं ना, अब हम लोग जो करेंगे इसको बोलते हैं ब्रॉयल, ओके ना। ब्रॉयल किसी किसी ओवन में ब्रॉयल फंक्शन होता है, आपके पास नहीं होने से आपकी आप क्या कीजिए, आपके पास जरूर वो रॉड वाला ओवन होगा, ऊपर का रॉड है, नीचे का रॉड है, तो वो अच्छा, फिर पहले हम यहाँ पे और थोड़ा और टेरियाकी सॉस ड्रिजल कर देंगे, ठीक है। नाउ इसको हम ब्रॉयल करेंगे, तो ब्रॉयल मेरे ओवन में है, ब्रॉयल फंक्शन, तो वो ब्रॉयल में है, देखिए। और फिर थोड़ा ब्रॉयलिंग के लिए थोड़ा हाई टेम्परेचर चाहिए, तो इसीलिए हम 200 में डाल दिया है, तो 4-5 मिनट्स। मेरा ओवन ऑलरेडी प्री हीटेड था, तो गर्म है। मेरे ये जो ओवन है वो मॉर्फी रिचर्ड है, तो उसमें ब्रॉयल फंक्शन है। आप लोग के पास ब्रॉयल फंक्शन नहीं होने से आप क्या कर दीजिए, वो अपर रॉड्स और लोअर रॉड्स जो होता है, तो आप अपर रॉड्स को ऑन करके, ठीक है, 200 डिग्री में टेम्परेचर सेट करके आप 5 मिनट्स, 5-7 मिनट्स, और जब तक यू नो दैट यू डू नॉट गेट, जब तक आप देखेंगे, जब तक कैसे बोलो, आई मीन लेट मी टेल यू इन इंग्लिश, 5-7 मिनट्स, यू नो, एंड व्हाट विल बी योर एंड पॉइंट इज यू फाइंड दैट द स्टार फ्रूट स्लाइसेस हैज कैरामलाइज्ड। अच्छा अर्चना जी, हम फिर से भेज देंगे, हाँ भेज दिया है वो अमूल जी, क्योंकि अभी मैं अमूल पे फेसबुक लाइव कर रही हूँ, तो मेरा वो अमूल से रिप्लाई आ रहा है, ठीक है ना। तो 5-7 मिनट्स मैक्सिमम
मैंने फिर से बोला, आई वुड लाइक टू से दैट इफ यू डू नॉट हैव द ब्रॉयल फंक्शन डू नॉट वरी, वो जो आपका अपर रॉड होता है वो स्विच ऑन कीजिए और 200 डिग्री टेम्परेचर सेट कर लीजिए और 5 मिनट्स तक ब्रॉयल कर दीजिए. नाउ ये ब्रॉयलिंग में क्या होगा, द स्टार फ्रूट का जो कैरामोला का स्लाइसेस है वो कैरामलाइज हो जाएगा. ओके, सो इट विल गिव यू अ नाइस टैंगी एंड स्वीट फ्लेवर टू द पनीर. तो कैसा लगा रेसिपी, ठीक ठाक है? तो आप इफ यू वांट सम मोर इंटरेस्टिंग मोर अमेजिंग रेसिपीज तो आप जरूर मेरे YouTube चैनल देख लीजिए. और आपको अच्छा लगा तो ये रेसिपी आप प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू शेयर अमंगस्ट योर फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स. तो आई बिलीव यू नो गुड थिंग्स शुड बी शेयर्ड मोर एंड मोर सो दैट मोर पीपल कैन कम टू नो अबाउट इट. एंड वी जस्ट वेट अनदर 5 मिनट्स फॉर द फाइनल प्रोडक्ट टू बी आउट. एंड आप कुछ आपका क्वेरीज होने से प्लीज बोल दीजिए. कुछ क्वेरीज डाउट्स कुछ है होने से बोल दीजिए. मैं बहुत बार अमूल फेसबुक लाइव आ चुकी हूँ. आप मेरे पहले रेसिपीज भी आप देख सकते हैं, अमूल के पेज में जरूर है. तो थोड़ा मैं ट्राई करती हूँ थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट रेसिपीज लाने के लिए. तो कुछ क्वेरीज होने से बोलिए क्योंकि वी आर एट द लास्ट स्टेज ऑफ द कुकिंग प्रोसेस. देखिए क्योंकि मेरे पास टाइम है तो मैं टेरियाकी सॉस का इंग्रेडिएंट्स फिर से बोलना चाहूंगी क्योंकि आप एक भी इंग्रेडिएंट्स मिस मत कीजिए. तो हमने 1/4 कप ईच ऑफ फ्रेशली स्क्वीज्ड ऑरेंज जूस, फिर ब्राउन शुगर और सोया सॉस डाला है. मैंने डार्क ब्राउन शुगर और डार्क सोया सॉस लिया है. फिर 1 टेबलस्पून ऑफ फ्रेशली ग्रेटेड जिंजर और एक मीडियम साइज कॉन्टेक्ट नंबर मैं दे दूंगी आपको. आप फेसबुक पे है अर्चना जी, आप फेसबुक पे है तो मैं इनबॉक्स यू माय कॉन्टेक्ट नंबर. ठीक है, आई चेक योर फेसबुक एंड आई इनबॉक्स यू माय नंबर, आई रिमेम्बर. तो आप अच्छा, तो 1 टेबलस्पून ऑफ फ्रेशली ग्रेटेड जिंजर, तो मीडियम साइज जो लहसुन होता है उसको हाफ करके आप पील करके, थैंक यू अर्चना जी, थैंक यू सो मच, पील करके आप ग्रेट कर दीजिए. और फिर और 1 टेबलस्पून वेजिटेबल ऑयल डाला है एंड 1/2 टेबलस्पून ऑफ सेसमी ऑयल डाल दीजिए. सो एक साथ एक सॉस पैन पे आप कुक कीजिए. जब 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 बॉयल होगा स्विच ऑफ कर दीजिए और फिर थोड़ा कूल होने के लिए रख दीजिए. उसके बाद आप सीजन कीजिए, वो सीजन सॉल्ट मॉडरेटली बिकॉज ये सोया सॉस में बहुत सारा सॉल्ट होता है. फिर आप फ्रेशली ग्रेटेड पेपर डाल दीजिए, काली मिर्च, और उसके बाद आप वो जो स्प्रिंग अनियंस अभी मिलता है ना, वो ग्रीन पार्ट, नीचे का जो ग्रीन और व्हाइट पार्ट होता है उसको स्लाइस करके तो आप वो सॉस पे डाल दीजिए. और ये सॉस आप बहुत दिनों तक फ्रिज में आप स्टोर कर सकते हैं. ये जो सॉस हम अभी अभी बनाया है वो आप बहुत दिनों तक फ्रिज में डाल सकते हैं. ठीक है, और हमने फ्रूट्स लिया है स्टार फ्रूट, तो हम लोग एसएमएस में कॉर्डर बोलते हैं, पता नहीं आप लोग क्या बोलते हैं. तो स्टार फ्रूट कैरम्बोला बहुत ही न्यूट्रिशियस है, बहुत सारा विटामिन सी है. अभी फिर से कोरोना आ गया है तो विटामिन सी इज वेरी इंपॉर्टेंट, और उसमें विटामिन B2 भी है, मैग्नीशियम है, पोटेशियम है, बहुत बहुत न्यूट्रिशियस है. तो वी आर जस्ट वेटिंग फॉर द लास्ट पार्ट ऑफ द टेरियाकी पनीर टू यू नो फॉर द स्टार फ्रूट स्लाइसेस टू बी कैरमलाइज्ड. देखिए ये हो रहा है और 2-3 मिनट तक, किसी किसी ओवन में ग्रिल भी होता है, ये यू कैन गेट इट एज ग्रिल ऑप्शन. मेरे ओवन पे ये ब्रॉयल फंक्शन है तो किसी किसी ओवन में ग्रिल फंक्शन भी होगा.
और नहीं होने से मैंने बोल दिया यहाँ का जो अपर रोड होता है ना ऊपर में, वो अपर रोड आप ऑन करके उसका नीचे डायरेक्ट एकदम टॉप मोस्ट शेल्फ पे वो डाल वो आप वो टेरियाकी पनीर डाल दीजिए तो ब्रॉयल हो जाएंगे. एनी क्वेरीज, एनी क्वेरीज, एनी क्वेरीज? तो ये आई वुड लाइक टू थैंक यू नो ईशान जी एंड अभिषेक जी फ्रॉम अमूर फॉर गिविंग मी दिस यूनिक अपॉर्चुनिटी. आई थिंक दिस इज माई 20th टाइम, 20th session I have come live on Amul Facebook and I'm so glad to be a part of this. You know, it is the world's largest live recipe show and वो भी Amul and Facebook together. बहुत ही prestigious platform है. मैं बहुत lucky हूँ. तो अभी मैं गुवाहाटी में हूँ क्योंकि हम मेरा कॉलेज अभी बंद है. शिलोंग का विंटर्स बहुत ही ठंडा है तो इसीलिए क्योंकि मेरे पापा मम्मी गुवाहाटी में रहते हैं तो इसीलिए हम विंटर वेकेशन हमेशा गुवाहाटी में ही रहते हैं. तो कभी शिलोंग विजिट कीजिए, बहुत ही सुंदर जगह है. यू नो सेंट्रली एसी इतना प्लेजेंट है. समर्स में जरूर आइए. और इफ यू वांट टू फील द कोल्ड ऑफ शिलोंग विंटर यू शुड अगेन विजिट देन यू शुड विजिट शिलोंग इन द विंटर्स. ओके ये हो रहा है तो और 2 मिनट उसके बाद आई टेक आउट. एनी क्वेरीज और कुछ क्वेरी होने से अर्चना जी आई विल डेफिनेटली गिव यू माई कॉन्टेक्ट नंबर. आई विल फेसबुक पे आपको मैं इनबॉक्स कर दूंगी. ठीक है, यहाँ पे डालने से पूरा तो इसीलिए आई डेफिनेटली गिव यू आई इनबॉक्स यू इन योर फेसबुक अकाउंट. धीरे से बहुत इट्स वेरी वेरी हॉट. यू कैन सी आई हैव माय देखिए इट्स वेरी हॉट. तो और 2-3 मिनट डालने से और अच्छा होगा लेकिन क्योंकि मैं जानती हूँ आप सबकी टाइम वैल्यूएबल है तो हम क्या करेंगे अभी प्लेट करेंगे. आप जब स्टार फ्रूट का स्लाइसेस थोड़ा एकदम फाइन फाइन कटिए तो 5 मिनट्स तक हो जाएंगे. ठीक है, नाउ हम धीरे से प्लीज बी वेरी जेंटल. अभी धीरे से हम क्योंकि पनीर है और गरम भी है टूटना नहीं चाहिए. क्योंकि ये टेरियाकी पनीर है ना इसलिए पनीर को हम ऐसे शेप में काटा है. उठाने में मुश्किल हो रहा है. ठीक है लेकिन नामुमकिन नहीं. तो इसके ऊपर थोड़ा टेरियाकी सॉस. ठीक है सुन और सेसमी सीड्स. ये जो ड्राई टोस्टेड व्हाइट सेसमी अर्चना जी लुकिंग यम्मी. देखिए ये व्हाइट सेसमी सीड्स है. इसको हमने थोड़ा टोस्ट ड्राई टोस्ट करके रखा है. ड्राई टोस्ट माने बिना ऑयल की थोड़ा और ये जो ऊपर का स्प्रिंग अनियंस का जो ऊपर का पार्ट होता है ये जैपनीज और यू नो ये ओरिएंटल क्विजिन में बहुत डालते हैं.
साइड्स, इसको मैं साइड कर देती हूँ। कैसे लगा आप लोग को? अच्छा लगा? अच्छा लगा आप लोग को? थोड़ा साइड्स क्लियर कर देती हूँ। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, वी शुड कीप द किचन एंड द प्लेटिंग, इट शुड बी वेरी क्लियर। ओके, तो मेरा सेशन इट्स ऑलमोस्ट टाइम टू से गुड बाय टू यू ऑल, बट बिफोर आई से गुड बाय, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी योर टाइम एंड योर फेथ, पुटिंग योर फेथ ऑन माई कलिनरी स्किल्स। आई ऑलवेज टेल यू बिकॉज यू नो यू डोंट नो मी, मुझे आप यू नो एंड आई एम नॉट इवन यू नो यू डोंट नो मी, तो फिर भी आप लोग मेरे कुकिंग के ऊपर, मेरे कुकिंग स्किल्स के ऊपर आपको भरोसा है, उसके लिए बहुत बहुत और आपका वैल्यूएबल टाइम देके मेरा कुकिंग शो आप वॉच किया है, तो इसीलिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आई वुड ऑल्सो लाइक टू टेल यू, अभी कोरोना फिर से आ गए हैं, प्लीज पुट योर मास्क ऑन वेयर एवर यू गो, डू नॉट फॉरगेट टू वॉश योर हैंड्स, प्लीज फॉलो ऑल कोविड प्रोटोकॉल्स, मेंटेन सोशल डिस्टेंसिंग, कीप सेफ एंड स्टे ब्लेस्ड। ओके, एंड थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग, थैंक यू अमोल फॉर दिस अपॉर्चुनिटी, बाय बाय, लव यू।